is the very mind of the family's festival, to give welcome remarks. As the founding director of Park Institute for Peace Study, he has led several significant research. I will end with a musical performance. The youth, especially from all diverse sectors, this festival today. So I'm very much delighted. Civil society, media. On a geopolitical scale, transformations have started happening. To reach at the level and how the transformations were happening in the society, and maybe the more hateful international community celebrates the Peace Day on September, and we have today some religious congregation who deserves the first Peace Prize in Pakistan. At the same time, as Dr. Faiza Batul mentioned, that this is the Charter of Peace. Again, this document is an exclusive sense of the society. You get the endorsement for all sectors. Very brief ceremony for the Peace Award. This 6-7 hours festival is divided into different activities, which will have the performances of the local dancer, the artist. Then we have invited the people who are involved in the street theater and a serious theater across the country. We had invited the young singers. We had invited the young artist to show us the brighter face of Pakistan. And once again, I wish to thank you all. And for all these efforts, this credit goes to the PIPS team, led by Dr. Faiza Batul, and everybody has contributed their maximum. And I hope you will enjoy the first edition of the Pakistan Peace Festival. Thank you very much. On the Charter of Peace, and can we start from Afsar Alam Sahab? Afsar Alam Sahab is a senior journalist who has been working in both print and digital media for around 30 years. He has served as the chairman of Pakistan Electronic Media Regulatory Authority. He was awarded Newman Ford Fellowship by Harvard University in 2005. Afsar Alam Sahab is an advocate of freedom of media and speech in Pakistan. So considering time of Afsar Alam Sahab, just 5 to 10 minutes. Urdu, lingua franca hamara. सबको समझ आती है तो अगर आप लोगों को सबको मेरा ख्याल है यहाँ पे उर्दू समझ आएगी तो मैं इसी में बात करूँगा. मुझे नहीं था अंदाज़ा कि आपने मुझे बुलाना है और वो भी सबसे पहले, तो बड़ा मुश्किल काम है. मैं तो कभी लीड नहीं किया किसी भी जगह पे कहीं भी, लेकिन थैंक यू वेरी मच. मैंने आपका ये चार्टर ऑफ पीस पढ़ा है और उस पर जितना काम हुआ है वो नज़र भी आ रहा है. बहुत अच्छी बातें लिखी हैं. और मैं आते हुए सोच रहा था जब मैं घर से निकला हूँ कि पिछले तकरीबन 30-32 साल से इस शहर में घर से निकलते हैं और शाहराहे दस्तूर की तरफ आते हैं. एज अ रिपोर्टर, एज अ जर्नलिस्ट, एज एन एडिटर, अपने अखबार के लिए या टीवी चैनल के लिए काम किया, तो इसी एरिया में हम लोग काम करने आते थे. और तब से लेकर अब बाल सफ़ेद हो गए हैं और हम नित नए चार्टर पढ़ते भी रहे हैं, कवर भी करते रहे हैं, रिपोर्ट भी करते रहे हैं. और आज एक और चार्टर का सामना है. जब एक चार्टर से तैर के निकला, तो ये मेरा ख्याल है कि इन चार्टर्स से ज़्यादा हमारी जो कमिटमेंट है, हमारी जो नियत है, हमारी रूलिंग एलीट की, वो सबसे ज़्यादा मैटर करती है. आपने बड़ा अच्छा किया, आपने यहाँ पर तमाम स्टेट पिलर्स के नुमाइंदों को बुलाया है, तो वो सब मौजूद भी हैं. तो मेरा ख़्याल है कि ये हमारी जो नियत है, असल मसला वहाँ पे है. वरना पैमरा में भी काम किया है 2 साल,
तो कानून इतने सख्त और इतने ज़्यादा हैं कि उनको पढ़ें तो लगता है इस मुल्क से ज़्यादा पुरमन मुल्क, कानून पसंद मुल्क और आइन पर अमल करने वाला मुल्क शायद ही कोई और दुनिया में हो, लेकिन उन कवानीन पर आज तक अमल नहीं हुआ। जब हम आइन को 12 सफ़ात की किताब समझते हैं और उसको पाँव की ठोकर पे रखते हैं जो हमारे यहाँ ताकतवर है, तो फिर मैं भी जब अपनी सुजुकी एफएक्स पे या मेहरान पे सड़क पे निकलता हूँ तो मैं भी रेड सिग्नल तोड़ देता हूँ जहाँ रात को पुलिस वाला नहीं खड़ा होता। तो जिसकी जितनी बसात है उतना कानून और उतना आइन तोड़ता है, इसलिए हमारे मुल्क की ये हालत है। और मेरा ये ख्याल है कि मैं समझता हूँ कवानीन से ज़्यादा, हमारे तकरीरों से ज़्यादा हमारे कल्चर में प्रॉब्लम है। हमारे कल्चर में ये मेरा अपना तजर्बा है, मैं ये नहीं कह, मैं आई एम नॉट अ वाइस पर्सन, मैं ना ही कोई बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ, ना ही मैं कोई नोबेल हूँ, ना ही मैंने बड़ी बड़ी पोजीशंस पे काम किया है, लेकिन मेरा तजर्बा बहुत है। और तजर्बा आप जैसे पढ़े लिखे बड़े लोगों को सुन सुन के यहाँ तक पहुँचा हूँ, आप लोगों के से पहले जो आप लोगों से सीनियर थे उनके अल्फाज सुने और उनके अमल को परखा, और पाया मैंने ये नतीजा कि अल्फाज और अमल में बहुत फ़र्क है। जिसके पास ताकत आती है, जिसके पास इख्तदार आता है, जिसके पास कोई ओहदा आता है, और हमारे अंदर कोई ऐसा मसला है हमारे कल्चर में ख़ास तौर पे सब कॉन्टिनेंट के, कि जहाँ जिसके पास ज़रा सी ताकत आ जाती है वो अपने आप को दूसरे इंसानों से बड़ा और अफजल समझता है। और मैं ये समझता हूँ अपने तजर्बे से कि यही हमारे मसाइल की जड़ है, क्योंकि हम ये समझते हैं और हमारे घर वाले भी ये समझते हैं कि अगर मैं कानून को बाईपास नहीं कर सकता किसी ओहदे पर पहुँच के, और अगर मेरे बीवी बच्चे जो हैं उनको VIP ट्रीटमेंट नहीं मिल सकता, अगर आई एम नॉट प्रिविलेज्ड, माय किड्स आर नॉट प्रिविलेज्ड, दे डोंट हैव अ सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट, इसका मतलब है बाप ने कुछ किया ही नहीं, बाप के पल्ले कुछ है ही नहीं, तो बाप फिर निकलता है साबित करने के लिए कि मेरे पल्ले बहुत कुछ है। और यही मेरे ख्याल में हमारे मसाइल की जड़ है। जब तक हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, इस्लाम की जो तालीमात हैं असल उस पर अमल नहीं करेंगे, और जो हमारा आइन है उस पर हम अमल नहीं करेंगे, तो जितने मर्जी चार्टर्स बना लें आखिर में आके यही होगा कि हमारे मुल्क का आधा हिस्सा सैलाब में डूबा हुआ है और हमारे मुल्क के कुछ लोग जहाज़ में बैठ के कैनेडा जा रहे हैं, जहाँ पे जाके वो एक बहुत अच्छा अवार्ड शो करेंगे, नाचे गाएंगे, खुशी मनाएंगे, क्योंकि अल्लाह ने उनको अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं। लेकिन जो जिन बच्चों के, जिनके लोगों के गाँव डूब गए, उनके बच्चों के भी ख्वाब हैं, उनके बच्चों की भी ख्वाहिशें हैं, उनके लिए इस मुल्क की रूलिंग एलीट ने पिछले 75 साल में क्या किया। मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं देना चाहता, सिविलियंस पे या आर्मी पे या जुडिशरी पे या मीडिया पे, हम सबको अपने अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, हम सबको अपना अपना मुहासबा करना चाहिए, लेकिन मसला यह है कि हम अपना मुहासबा नहीं करते, ख़ासतौर पर अपनी कम्यूनिटी का मुहासबा तो नहीं क्यों करते। अब सार मीडिया से है तो मीडिया को डिफेंड करेगा, कोई और जुडिशरी से है वो जुडिशरी के गलत कामों को डिफेंड करेगा, कोई फ़ौज से है वो फ़ौज के गलत कामों को डिफेंड करेगा, पॉलिटिशियंस हैं तो वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी के कामों को डिफेंड करेंगे, खुद एहतसाबी है नहीं, और जो एहतसाब का निज़ाम है हमारा बहुत कमज़ोर है। तो जब तक ये बुनियादी मसाइल हल नहीं होते, हमारे अंदर से एहसास कमतरी नहीं निकलता, हम ये नहीं सोचते कि अंग्रेज़ जा चुका है और अब इस मुल्क के, इस वतन के मालिक हम खुद हैं, इसका जो भी हम अच्छा करेंगे बुरा करेंगे उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट हम पे आना है। आज चाहे रूलिंग एलीट को अगर गर्म हवा नहीं लग रही, तो लेकिन आप अगर अपनी आँखें और कान खुले रखें और देखें कि हमारी सोसाइटी में, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता लेकिन आज भी एक वाक्या हुआ है, इस सोसाइटी में ऐसे बहुत सारे वाक्यात हो रहे हैं, खौफनाक किस्म के वाक्यात, जिससे ये अंदाज़ा हो रहा है कि रूलिंग एलीट की जो अगली जनरेशन है कम से कम वो उन पे असरात आ रहे हैं उस बेइंसाफी के, उस नाइंसाफी के, उस बेमुनसफाना निज़ाम के जिसको हमने कायम किया, जिसको हमने चलाया, जिसको आज भी हम चला रहे हैं, और जिसमें आम आदमी की सेह नहीं है, और जिसमें सिर्फ एक ख़ास क्लास की बात सुनी जाती है, समझी जाती है, और वो ख़ास क्लास इंटरकनेक्टेड है, ऑल ऑफ देम, हम भी उसका हिस्सा हैं, मैं भी उसका हिस्सा हूँ, आप भी सब उसका हिस्सा हैं। हमारी ये, हमारे और यूरोप में या वेस्ट में फ़र्क सिर्फ ये है कि वेस्ट में जो लोग मुआशरे में कामयाब होते हैं, जो तरक्की पाते हैं, जो रूलिंग एलीट का हिस्सा होते हैं,
जब वो कामयाब हो जाते हैं वो अपनी ज़िंदगी गुजार लेते हैं अच्छी, और किसी स्टेज पे ज़िंदगी की पहुंच के वो ये फैसला करते हैं कि अब मैंने अपनी सोसाइटी को वापस देना है, गिव बैक करना है, और यही उनकी सोसाइटी की तरक्की की सबसे बुनियादी वजह है। हमारे यहाँ इस सोसाइटी में कोई जज हो, जर्नैल हो, जर्नलिस्ट हो, बिजनेसमैन हो, सियासतदान हो, जब वो कामयाब हो जाता है तो वो कहता है कि बस अब मैंने अपनी दूसरी नस्ल की बेहतरी के लिए, उनके लिए पैसे बचाने हैं, उनके बच्चे हो जाते हैं तो तीसरी नस्ल के लिए बचाने हैं। जब हम इस रेस में बढ़ते हैं, अपने बच्चों का सिर्फ सोचते हैं, दूसरों के बच्चों का नहीं सोचते, तो फिर इस मुल्क में जो जॉब्स हैं वो या तो बाइकिया मोटरसाइकिल आपके पास हो, एक हेलमेट हो ग्रीन कलर का, और आप इस्लामाबाद की सड़कों पे देख लें कितने बाइकियाज में लोग फिर रहे हैं, या फिर अगर आपको बंदूक चलानी आती है तो आप सिक्योरिटी गार्ड लग सकते हैं कहीं 15,000 महीने पे। और हमारे मुल्क में जो यूथ बल्क है वो 60-70% है, 60-70% 18 साल से लेकर 30 साल तक के लोग, नौजवान जिनके हाथों में डिग्रियाँ भी हैं, बंदूकें भी हैं, वो इस सोसाइटी में फिर रहे हैं। उनके लिए हमारे पास कोई प्लान नहीं है, उनके रोज़गार के लिए कोई प्लान नहीं है, और हम शुतुरमुर्ग की तरह रेत पे सर दे के सोच रहे हैं कि कोई चार्टर बनाएंगे और उस पर हम बात करेंगे और ये मुल्क तरक्की कर जाएगा, ऐसे नहीं करेगा। खुदारा हम सबको आंखें खोलनी चाहिए, और जो जिस जिन लोगों को इस मुआशरे ने अपनी नाइंसाफ गैर मुनसफाना निज़ाम के बावजूद मौके दिए हैं तरक्की करने के और वो आगे बढ़ गए हैं, उनका फ़र्ज सबसे पहला है कि वो उन लोगों का सोचें जो पीछे रह गए हैं। यूरोपियन यूनियन ने 80s में जब यूरोपियन यूनियन बनाई है तो जो यूरोप के 5 सबसे तरक्की याफ्ता मुल्क थे वो यहाँ पे थे, और दूसरे जो यूरोपियन कंट्रीज थे इस यूरोप के वो नीचे थे, उन्होंने उनको हाथ दिया, उनको खींच के ऊपर ले गए, अपना हाथ उनका नीचे गया, उनके मसाइल पैदा हुए लेकिन वो अपने बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ को ऊपर लेके आ गए। क्या हम सिर्फ पाकिस्तान के लिए ये नहीं कर सकते? ये सोचिएगा, मेरा यही एक पॉइंट था। बहुत अच्छा है आपका चार्टर, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट करना उससे बड़ा चैलेंज है। थैंक यू वेरी मच। सो हम अपनी जॉब करेंगे, और मेरा ख्याल है इस मुल्क में अगर ये काम हो जाए कि सब अपनी अपनी जॉब कर लें तो बेहतरीन है। Now I would request Senator Rumina Khurshid Alam Sahiba to present her remarks. She is the Member of Assembly of Pakistan, a young and active member of National Assembly of Pakistan. She speaks really well on issues of interfaith harmony in the country, of building peace through social justice and humanism. So thank you, ma'am, to be here, and appreciate it. अस्सलाम वालेकुम एंड बिस्मिल्लाह रहमान रहीम एंड गुड इवनिंग लेडीज़ एंड जेंटलमैन। पहले तो थैंक यू, आपने मेरी तरक्की कर दी। वैसे तो मैं पार्लियामेंट में थी, सेनेट में अभी नहीं गई मैं। ओके, इट्स ओके, डजंट मैटर। थैंक यू वेरी मच फॉर द पीस चार्ट, लाइक दिस ऑर्गेनाइजेशन, ऑल माई डिग्निटरीज, ऑल माई वेरी सीनियर मेम्बर्स। मैं आप सबके सामने, जो जितने माशाल्लाह लर्नड लोग बैठे हुए हैं, उन सबके सामने बात करना ऐसे ही जैसे सूरज को रोशनी दिखाना, सच अ नॉलेजेबल लीडर्स। मुझे तो वैसे ही समझ नहीं आ रही कि किस तरह से बात करूं, लेकिन ऑफ कोर्स दिस इज़ वन ऑफ द सब्जेक्ट आई एम वेरी, इट्स वेरी ग्रेट टू सी मिस्टर क़िबला या सादिक सिटिंग ओवर हियर। दिस इज़ माई सेकेंड टर्म इन द पार्लियामेंट। रुमीना खुर्शीद आलम एंड वी टॉक, आई एम रियली थैंकफुल सार आलम साहब, आपने पॉलिटिशियंस की काफ़ी सारी बातों को भी रोशनी डाली और भी बहुत सारे लोगों की बात हुई। एज इफ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, बिकॉज आई बिलीव वेन एवर वी हैव टू टेक अ स्टार्ट ऑन समथिंग यू हैव टू टेक अ स्टार्ट फ्रॉम योर ओन सेल्फ। जब तक आप अपना खुद का एहतसाब नहीं करते बाई टेकिंग द लिबर्टी ऑफ मिस्टर इब्सार आलम एज ही वॉज इन बायलिंगुअल, सो आई ऑल्सो वॉन्टेड टू टेक द सेम स्टेप्स आई वुड लाइक टू फॉलो। वेन वी से समथिंग दैट वी वॉन्ट टू ब्रिंग सम चेंज और टू डू समथिंग, आई हैव आई थिंक एंड आई एम श्योर दैट यू हैव टू टेक फर्स्ट स्टेप फ्रॉम योर ओन सेल्फ। एंड वेन वी टॉक अबाउट पीस एंड यू हैव सेड इन माई इंट्रो दैट ऑन इंटरफेथ हार्मनी एंड नॉलेज कि इस तरह की चीज़ों पर काम किया, तो हम लोगों ने लास्ट टर्म में अलॉन्ग विद क़िबला या सादिक साहब वी हैव ट्राइड आर लेवल बेस्ट, बिकॉज आई वर्कड अ लॉट एज अ पॉलिटिशियन। This is my second term, but I'm not from any political background. मेरा एक बड़ा humble सी family से ताल्लुक़ है, and I have taken great challenges in my life,
Like I've taken few challenges in my life in which you can say it was not an easy journey, and I think no one's journey is easy, but I have taken some different steps in my life jinhone shayad zindagi ko thoda mukhtalif kiya. I was being brought up with my grandparents. I belong to a broken family, but this is not to tell any sympathy, but as the matter of a fact, when Sar Alam sahab ne bhi aaj ek bahut khaufnak waqia is shahar ke andar hua, aur is tarah se pehle bhi ek hamari bachchi ke sath jo Islamabad ki is hudood mein thi uske sath waqia, aur aaj bhi mere khayal mein hum muntazir hain ki kab insaaf hoga aur kab jo hai wo tamam tar haqaiq aur shawahid hone ke bawajood bhi abhi tak jo hai hum intezar kar rahe hain ki kabhi zamanat ki appeal hoti hai aur kabhi kuch. To main zindagi mein bahut sare challenges I also faced. I was being from another religion, then I've been converted, so I've been seen so much in my life. Aur as a politician bhi jab hum logon ne interfaith harmony ki baat hoti thi, kyunki maine bachpan se ek cheez seekhi, that who am I. I was being taught by my grandfather that I am, like when I was child, so he brought me up and he was in retired army ke the wo, aur mujhe sikhaya gaya ki main Pakistani hu. Ye sabak maine bachpan mein 4 saal ki umar se sikha, aur jab main school mein gayi to wahan par mujhse kisi ne tab jab sawal kiya ki tum kaun ho, tumhara taluq kis usse hai, to main kaha main Pakistani hu, and she laughed. I said nahi, कहाँ से हो, कौन हूँ मैं, मैं गुजरांवाला में रहती हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ. एंड देन दे मेक फन ऑफ माइन, और मुझे लगा शायद मैंने कोई बहुत गलत बात की है. देन आई वेंट बैक एंड आई आस्क माई ग्रैंड फादर हु एम आई. सो मुझे याद है आज भी कि वो मुझे कभी डांट नहीं पड़ी थी, और मुझे डर भी लगता था कि डांट ना पड़े. इस डर से मैं हमेशा होमवर्क और टेस्ट की तैयारी, एग्जाम्स की हर चीज़ टाइम से कर लेती थी कि कभी मुझे डांट ना पड़े. उस टाइम पे थोड़ा दौर था, स्टिक के साथ मार भी पड़ती थी, तो मुझे किसी को पड़ती थी तो डर से बुखार हो जाता था. बट जस्ट मेक इट शॉर्ट, आई आस्क दैट क्वेश्चन टू माई ग्रैंड फादर एंड ही सेड, हु टोल्ड यू दिस? आई टोल्ड यू, बट मैंने कहा नहीं, दे हैव आस्क मी दैट क्वेश्चन. सो बहरहाल, टू कट द स्टोरी शॉर्ट, मुझे फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि अच्छा, मैं मज़हब को भी फॉलो करना है. लेकिन तब तक यही पता था, मज़हब को डेफिनेटली हर कोई प्रैक्टिस करता है, लेकिन योर फर्स्ट प्रायोरिटी शुड हैव टू बी योर कंट्री. एंड वट आई हैव लर्न, दैट वॉज फ्रॉम माई स्कूल एंड फ्रॉम माई होम, एंड दैट वॉज माई ग्रैंड फादर. That whatever I learned about Pakistan, about my country, about the law, about Kashmir, about anything, that was from my home and school. So उसके लिए हम लोगों ने, जब मुझे आज तक समझ नहीं आती कि हमारे इस मुल्क में इंटरफेथ हारमनी पर क्यों इतना जोर दिया जाता है, जबकि हम अक्सर ममालिक में जब हम जाते हैं तो वहाँ पर, जब मैं उस टाइम आज से 3 साल पहले व्हेन आई वाज क्रिश्चियन, तो मुझसे सवाल किया जाता था वहाँ, तो ये पाकिस्तान में ब्लेस्फेमी लॉ है, ये है 295C, एंड इसके ऊपर बात करें. दैट वाज अ ओपन, लाइक वेरी ह्यूज डिबेट, इन विच अल्हम्दुलिल्लाह आई वाज बीइंग ऑलवेज ट्राइड माई बेस्ट, के मैंने उन तमाम बातों को फेस भी किया, बताया भी. और जो पाकिस्तान में, मैं नहीं कहती कि हर चीज़ बड़ी खूबसूरत और खुशाइन है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की बहुत सारी चीज़ें आज भी बहुत सारे दूसरे ममालिक से बेहतर हैं. लाइक इफ़ यू टॉक अबाउट द डेवलप्ड कंट्रीज़, आई हैव गॉट अपॉर्चुनिटी टू सी डिफरेंट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, एंड वेयर लाइक द मोस्ट डेवलप्ड कंट्रीज स्टिल दे डोंट हैव अ नंबर ऑफ अ वुमन इन देयर पार्लियामेंट्स एज मच वी हैव, एज स्टिल दे आर फाइटिंग फॉर द इक्वल वेजेस. बट in Pakistan our women do are on a very strong positions, or in different positions as well, they are having the equal right of wages, and yes, they are getting few of the respect as well. I don't say still the picture is very bright, but still mujhe jab dusre mumalik mein main jaati hu to wahan dekhte hain ki rate of abuse, rate of rape, these all are very much. But in our country, as we have a freedom free राइट, क्या आप किसी को भी पगड़ी उतार सकते हैं, किसी को पहना सकते हैं, आप किसी को चाहें तो उसको गाली गलौज कर सकते हैं, उसकी शजराए नसब उठा के उसके माँ बाप, बहन भाइयों को, किसी को भी आप जो है वो कर सकते हैं. बिकॉज इफ़ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, आई फेस दीज ऑल चैलेंजेस. लास्ट टर्म में एक प्याम में पाकिस्तान के नाम से कोशिश जो है, क़िबला या सादिक साहब यहाँ पे मौजूद हैं, और शायद आप में से बहुत सारे लोग जो हैं उन्होंने उसको देखा भी होगा, पढ़ा भी होगा, उसके ऊपर हम लोगों ने काफ़ी काम किया. मुझे
खुशी और फ़ख्र तो नहीं मैं कहूँगी, खुशी ज़रूर थी कि एक आइडिया था जो लॉन्च किया और वो एक्सेप्ट हुआ और उस टाइम पे गवर्नमेंट ने और अदारों ने उसको ओन भी किया डिफरेंट वे में. आई वॉन्टेड टू ब्रिंग इन योर नोटिस दैट आई वॉज द वन हु ब्रॉट द लॉ, लाइक आई टेबल दैट बिल इन द पार्लियामेंट दैट वी शुड हैव टू हैव अ कमीशन ऑन हाउ टू काउंटर द एक्सट्रीम वायलेंस. उसके अंदर जो फॉर्मेशन दी गई थी, मैंने जो उस पर बात की थी जिसको काफ़ी सराहा भी गया, लेकिन फिर कुछ वजूहात की बिना पे कुछ लोगों को पसंद नहीं शायद आया और वो शेल्फ हो गया. दैट वी हैव टू ब्रिंग एवरी वन ऑन द बोर्ड, वी हैव टू कम अप विद एकेडेमिया, वी हैव टू वर्क विद द मासेस, वी हैव टू वर्क अलॉन्ग एवरी वन, वी हैव टू ब्रिंग दोज पीपल, क्योंकि हमारे यहाँ चाहे वो चार्टर ऑफ पीस आप ले आएँ, चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स ले आएँ, आप कुछ भी ले आएँ, उसकी जो फॉर्मेशन है वो इतनी बड़ी और ग्रैंड लेवल पर कर दी जाती है कि प्राइम मिनिस्टर को उसका बोर्ड पर बिठा दें, आप इस ऑफिसर को बिठा दें, एंड देन दे डोंट मीट, एंड बिकॉज दे डोंट मीट we can't achieve those goals. So I think we need to, like, as you've asked my view on this charter, I've gone through with it. I believe there are very beautiful things in it, but still, if we go through the constitution of Pakistan, as Mr. Ibsar Alam already mentioned, that hamare se zyada shayad peaceful mulk ya kanoon sazi mein behtareen mulk koi nahi lagta, lekin I think moreover we need to focus on the social and civic responsibilities as well. We all talk about the education system, but have we gone through with the schools which we are students are like hamare apne bacche jin schools mein pad rahe hain, un schools ke bacche jo jin jahan pe aap 34,000 ya pata nahi kitni kitni fees hum dete hain, ki wo kaun sa education ka system jo hai wo dal rahe hain, wo kaun, like youngsters, they don't know about the Iqbal as well, even they don't know about Pakistan ke 14 nikat ka nahi unko pata. So we, I think we have to work very much on that, and then if we just more important, I think ke hamari jo youth hai, jis youth ka hum bar bar zikr karte hain, आपकी बहुत बेहतरीन कोशिश है, हम लोग आई एम ट्राइंग माई लेवल बेस्ट इन माई हम्बल कैपेसिटी और विच आई एम हैविंग टू एंगेज मोर ओवर द यंगस्टर्स, बट द बिगेस्ट चैलेंजेस जी मुझे ओके रनिंग आउट ऑफ टाइम सो आई जस्ट टेक टू मिनट्स मोर. जो सबसे ज़्यादा चैलेंज है, हम यूथ को एंगेज तो करते हैं लेकिन हम उनको सुनना नहीं चाहते, दे वॉन्ट टू से मोर आई थिंक उनको, और फिर वो जो फ्रस्ट्रेशन है वो कहीं ना कहीं अग्रेसिव जोन में सोशल मीडिया पे गालियों के मद में निकलती है, कहीं ना कहीं ऐसी जगहों पे निकलती है. तो इफ़ यू रियली वांट टू ब्रिंग द पीस व्हिच इज़ लैकिंग बिहाइंड सो मच, वी नीड टू वर्क ऑन द टॉलरेंस साइड, वी नीड टू एक्सेप्ट दैट वी नीड टू एग्री टू डिसएग्री, एंड वी हैव टू गिव द राइट टू disagree to agree as well. With this note, I will not take much time. Anything which I can do along from the parliament side, legislation, of course there is already there are so many legislations, but I think we need to sit and do more dialogues where such a mashallah learned people are there. I think in their guidelines we can sit, and I think that will be much more better. Our SDGs forum is very much available there, so you guys can come, like as you have said ki aap chahte hain ki aapke offices aap ऑफिसर्स या लोगों के साथ एंगेज करें. आई वुड रियली अप्रिशिएट इफ यू कैन कम टू आर एस डी जी सेक्रेटेरिएट, बिकॉज वी आर वर्किंग ऑन फ्यू थिंग्स एंड वी आर वेरी मच ओपन फॉर ऑल सॉर्ट ऑफ सजेशंस. थैंक यू. सो नाउ दैट वी हैव रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम द नेशनल असेंबली एंड सॉरी आई कॉल यू सेनेटर, सो द नेक्स्ट स्पीकर इज द सेनेटर. I request Senator Farhatullah Babar Sahab, who is a prominent senior political leader and an active proponent of promoting peace through democratic culture and norms. When he was a senator, he was a very strong voice in the legislative house, advocating human rights, institutional balance, freedom of religion and beliefs, supremacy of the parliament, and provincial autonomy. He was also the managing editor of the Frontier Post. So, Farhatullah Babar Sahab. Sir, I request everyone to please be brief, 5 to 10 minutes. Muhtaram Amir Rana Sahib, Khawateen Hazrat, sabse pehle main Institute of Peace Studies और आमिर राना साहब को कॉम्प्लीमेंट करता हूँ, इंतमाम किया है
आमिर रामर साहब ने हमेशा और इनके इदारे ने डायलॉग का डोल डाला है और मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा करके डायलॉग कराते हैं। और आज अगर पीस नहीं है, पीस इज़ इलूसिव, इट इज़ बिकॉज ऑफ द एब्सेंस ऑफ डायलॉग। सो मैं कॉम्प्लीमेंट करता हूँ पिप्स को और उनके पार्टनर्स को फॉर हैविंग अरेंज्ड दिस पीस फेस्टिवल, विच एक्चुअली इज़ ए कंटिन्यूएशन ऑफ द डायलॉग्स पिप्स हैव बीन ऑर्गेनाइजिंग। बड़ी बदकिस्मती की बात है कि पहले पीस कॉन्फ्रेंसेस नहीं होती थी, पीस फेस्टिवल्स भी नहीं होते थे, लेकिन मुल्क में अमन था। अब पीस कॉन्फ्रेंसेस भी होती हैं, लॉन्ग मार्च भी होते हैं और पीस फेस्टिवल्स भी होते हैं, बट पीस रिमेन्स इलूसिव। एंड वी ऑल हैव टू थिंक अबाउट दिस कि व्हाई इन स्पाइट ऑफ पीस कॉन्फ्रेंसेस, इन स्पाइट ऑफ एवरीवन टॉकिंग अबाउट पीस, इन स्पाइट ऑफ पीस फेस्टिवल्स लाइक दिस, व्हाई पीस रिमेन्स इलूसिव। दिस इज अ वेरी सीरियस क्वेश्चन विच ऑल इंटेलेक्चुअल्स एंड ऑल सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी मस्ट गिव ए थॉट। और मैं समझता हूँ कि इसकी बुनियादी वजह जो है वो एब्सेंस ऑफ टॉलरेंस है। हम में से हर शख्स ये समझता है दैट आई एम द रिपोजिटरी ऑफ ट्रूथ एंड विजडम। एवरी वन एंड एवरी स्कूल ऑफ थॉट बिलीव्स दैट ही और द स्कूल ऑफ थॉट हैज़ अ राइट टू सोल मोनोपोली ऑफ ट्रूथ एंड विजडम। बट ट्रूथ एंड विजडम कैन नॉट बी मोनोपोलाइज by any one individual, by any one school of thought. Truth and wisdom emerges only as a result of a discussion among large number of people, in which each individual lays claim to a bit of the reality and not to whole truth. तो जब तक हमारी ये tendency होगी कि हम दावेदार हों, मोनोपोलिस्ट पड़े होल ट्रूथ के, पीस विल रिमेन इलूसिव। देयरफॉर एवरी स्कूल ऑफ थॉट एंड एवरी वन मस्ट एंडेवर टू अंडरस्टैंड एंड प्रैक्टिस दिस दैट ही इज नॉट द सोल मोनोपोलिस्ट ऑफ ट्रूथ एंड विजडम। ट्रूथ लाइज स्कैटर्ड ऑल अराउंड एट एनी वन पॉइंट ऑफ टाइम। एक बड़ा कदम होगा। और आज जो आमिर राना साहब ने चार्टर ऑफ पीस बनाया है, आई कुडंट हैव थॉट ऑफ ए बेटर चार्टर ऑफ पीस देन दैट जो उन्होंने ड्राफ्ट किया है और जिसमें इम्फेसिस इसी डायलॉग पर दिया गया है और पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी पर दिया गया है। आज बदकिस्मती से द पार्लियामेंट इज अंडर सीज फ्रॉम ऑल साइड्स, फ्रॉम द सिविल सोसाइटी, from the media, from the armed forces, and also from the judiciary, with great respect to the judiciary. The parliament is under siege, and unless the siege is ended, and unless the parliamentary supremacy is restored, main samajhta hu ki koi peace nahi hoga, kyunki parliament is the ultimate forum for dialogue. और जब उस फोरम ऑफ डायलॉग को अंडरमाइन किया जाएगा तो फिर जो इंस्टीट्यूशन द मदर ऑफ डायलॉग है, जब वो अंडरमाइन हो जाएगी तो फिर मुल्क के अंदर डायलॉग नहीं रहेगा। और मैं इस मौके पर ये भी गुजारिश करूँगा कि जो हेट कैंपेन हो रही है हमारे मुल्क में, इसके ज़िम्मेदार भी ज़्यादातर सियासी जमातें हैं। बिकॉज दिस इज़ द वर्कर्स ऑफ द पोलिटिकल पार्टीज़ who are spreading, purveying hatred. I believe that leaders of political parties must publicly, strongly and forcefully dissociate themselves from the hate campaign by their respective party workers. I want to thank once again Pips and Amir Rana Sahab, and thank every one of you
for listening to me so patiently to make me think that probably I talk some sense. Thank you very much. Thank you, sir. It's always a pleasure listening to you. Name Khalid Lodi, military. He was commissioned in the army on 20. लेकिन you are right. इसलिए कि जब भी अमन सबोताज होता है तो फौज सबसे ज़्यादा इस बात की ख्वाह होती है कि अमन हो जाए दोबारा, और उसकी वजूहत आपको मालूम है कि उनको चीज़ों को सीधा करना पड़ता है। मेरे अपने ख्याल में आपका चार्टर मैंने पढ़ा है, बहुत अच्छा, अच्छे तरीके से आपने उसको अरेंज किया है। लेकिन ये हम सब जानते हैं कि जो अमन है वो तो एंड स्टेट है, वो तो हमारा ऑब्जेक्टिव है। उस तक पहुँचने के लिए आपको कुछ काम करने हैं, जिक्र किया है अफसार साहब ने भी और बाबर साहब ने भी मेरा ख्याल बड़े अच्छे तरीके से मेरे ख्याल में, और मेरा ख्याल महदूद है क्योंकि ज़्यादातर लोग फ़ौजियों को जो समझते हैं फ़ौजी वैसे ही होते हैं, इसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं। मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो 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 अमन को सबोताज करती है चीज़, वो है नाइंसाफ़ी, सोशल नाइंसाफ़ी, पोलिटिकल नाइंसाफ़ी, इकनॉमिक नाइंसाफ़ी। इसलिए अगर आपको अमन कायम करना है तो सबसे पहले आपको जुडिशल रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी, आपको एजुकेशनल रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी जिसका आपने जिक्र भी किया है, तालीम और तरबियत, सिर्फ तालीम नहीं। तो आप इंसाफ के मामलात को इस तरीके से करें कि लोगों को इंसाफ मिले और उन तीनों शोबों में मिले जिसका मैंने जिक्र किया, और फिर तालीम और तरबियत, उसके बाद इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़। अमन तभी होता है जब लोगों को खाना पीना मिल रहा हो। अगर आपकी इकॉनमी में कोई वो तवानाई ना हो और वो फैलाव ना हो तो अमन कायम नहीं हो सकता, क्योंकि जब एक रोटी और खाने वाले 10 हों तो वो झिनचीना झपटी होती है। और इसके अलावा लोगों की सेहत का भी ख्याल रखना पड़ता है, बीमार माशरे में अमन कायम करना मुश्किल होता है। तो ये चार चीज़ें मैं कहूँगा, जुडिशल रिफॉर्म्स और एजुकेशनल रिफॉर्म्स, उसके बाद सेहत का ख्याल रखना और इकॉनमी को बढ़ाना। और ये बात तो हम करते रहते हैं कि साहब ज़रा के मदर ऑफ ऑल सिस्टम्स तो है जो हमारी सियासत ही है, लेकिन चार चीज़ों को ठीक करना ज़रूरी है। ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अक्सर बंदूकें सिर्फ फ़ौज की तरफ उठती हैं, इसमें कोई शक नहीं, ये बहुत ज़रूरी है कि तमाम इंस्टीट्यूशंस अपने अपने हदूद में रहें। लेकिन मेरे ख्याल में ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो अपने अंदर पॉलिटिकल कल्चर पैदा करें, और मैं इसकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता। उसके बाद जुडिशल रिफॉर्म में ज़रूरी है कि ये जो ठीक है प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन में कि आप लेटरल एंट्रीज कर सकते हैं, लेकिन 98% लोगों को लेटरल ला के बिठा देना, वो लोग जो एक पार्टी का हिस्सा थे उनको फिर हायर उनको कहना, फिर ये भी एक्सपेक्ट करना कि इंसाफ होगा, ये शायद ज़रा मुश्किल है। और आखिरी बात सार साहब आपके लोगों के लिए कि इस बात पर मुसर होना कि मैं झूठ बोलूँ या सच बोलूँ मुझे कोई ना पूछे, आपको मीडिया रिफॉर्म्स भी करनी पड़ेंगी। तो आपको इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी, आपको पॉलिटिकल रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी, आपको जुडिशियल रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी, आपको मीडिया रिफॉर्म करनी पड़ेंगी। इस तरीके से शायद हम अमन लाने में कामयाब हो जाएं। थैंक यू वेरी मच। मैं समझता हूँ कि मुझसे पहले जितने भी मुअज्ज़ज़ रिसोर्स पर्सन्स ने इस पीस चार्टर के बारे में अपने कमेंट्स दिए, उन कमेंट्स पर शायद मैं इजाफा ना कर सकूं, लेकिन जितना मैंने इसको पढ़ा मैं समझता हूं कि एक बहुत ही जामे चार्टर है अमन का, और इसमें तमाम मुमकिन हवाले जो हैं उनको एड्रेस करने की कोशिश की गई है। हमारे माशरे में अमन ना होने की जो वजूहत हो सकती हैं उसको एड्रेस किया गया है और तजावीज़ दी गई। मैं जो बिलखसूस जिस पहलू की मैं बहुत ज़्यादा तायीद करता हूँ और मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छे तरीके से उसको इसके अंदर समोया गया है, वो ये है कि हमारा नौजवान तबका और बिलखसूस यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में जो अब लाखों करोड़ों की तादाद में नौजवान है, इसको एक लंबे अरसे से
डायलॉग और क्रिटिकल थिंकिंग से दूर रखा गया है। हम उसको स्टेक होल्डर को तस्लीम करते हैं, लेकिन उनको तालीमी निज़ाम या माशरती निज़ाम की तश्कील में गुफ्तगू का मौका नहीं देते। हमने जो निज़ाम दिया है तालीमी इदारों में वो CGPA की बुनियाद पर है, वो क्लासरूम एक्टिविटी पर है, और क्लासरूम से बाहर नौजवान को तकरीबन महरूम कर दिया गया है रबते से, एक दूसरे के साथ गुफ्तगू से, उनकी नुमाइंदगी। तो इस बात की ज़रूरत है, और पहली मरतबा इस चार्टर में इसका जिक्र किया गया है कि बाकायदा तालिब इल्मों की नुमाइंदगी हो, तालिब इल्मों की बाकायदा एसोसिएशन हो, उनकी कम अज़ कम एक असम्बली हो या कोई उन कौंसल हो कि उस कौंसल के ज़रिए वो गुफ्तगू कर सकें अपने कैंटीन के खाने से लेकर और अपने निसाब तक, अपने असातिज़ा किराम के तर्ज़ तदरीस तक। ये तमाम बातें जो हैं ये तालिब इल्मों को इसका हक होना चाहिए, तब कहीं जाकर हम सही मानों में लीडर पैदा कर सकेंगे, तब कहीं जाकर सही मानों में सियासी क़ियादत पार्लियामान में आएगी, इदारों में आएगी। जब तक हम इस हवाले को सही तरीके से और भरपूर तरीके से इस पर अमल करने की कोशिश नहीं करते, मैं नहीं समझता कि हमारे लिए कोई बेहतरी के इम्कान मौजूद हैं। तो ये चार्टर जो है इंतहाई काबिल तारीफ है। मानता हूँ कि बे इंतहा चैप्टर्स ये हैं, चार्टर्स हैं इससे पहले भी, लेकिन ये सिलसिला रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि जब तक शर की कोशिश हो उस वक्त तक खैर की कोशिश जो है वो भी जारी रहनी चाहिए। और फिर गुफ्तगू के ज़रिए, इस किस्म के फंक्शंस के ज़रिए, तकरीबात के ज़रिए खैर का ये पैगाम जो है ये आगे ले जाना चाहिए। जब खैर खामोश हो जाए तब ही शर की तकवीत का सामान पैदा होगा, तो खैर को भी साहिब औलाद होना चाहिए। इन गुजारिशात के साथ एक बार फिर टिप्स का और आप सबका मेहरबानी। मैं अमीरा ताजिक है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से। जैसा कि आप जानते हैं आजकल हमारे यहाँ बे का मसला बहुत ज़्यादा चल रहा है। हमारे मुल्क में बहुत बेहतरीन किस्म के कानून पहले ही मौजूद हैं, बट अनफॉर्चुनेटली इस कानून को जिस तरह से पोलिटिसाइज किया गया है और कम्युनिटी को जिस तरह से पेश किया जा रहा है थ्रू सोशल मीडिया के ऊपर, क्या हम उसके इम्पैक्ट पे बात नहीं करेंगे? मैंने अभी चार्टर ऑफ डिमांड्स जो पढ़ा उसमें मुझे कहीं मेरी कम्युनिटी का जिक्र नहीं मिला। ये अफसोस है मेरे लिए। मैं नॉमिनीज़ में हूँ और ये मेरे लिए ऑनर है, बट स्टिल जब मैंने चार्टर ऑफ डिमांड देखा तो उसमें मेरा नाम या मेरी कम्युनिटी का नाम एक्चुअली नहीं था। मैं ये बात करना चाहूँगी सबसे पहले कि जो हमारे यहाँ लेजिस्लेशंस हैं वो बहुत अच्छी हैं, बट अनफॉर्चुनेटली जो ये प्री प्लान हेट कैंपेन जो चल रही है ट्रांसजेंडर्स के खिलाफ, क्या आप सोचते हैं कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी पे इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? मे बी बिल जो हो वो रोल आउट हो ना हो, बिल पे हमारी अदलिया, हमारी शरई कोर्ट सब अपना फ़ैसला सुनाएंगे तरीक़ेकार से, हमें उन पर भरोसा है। लेकिन जो नफ़रतें जो पॉलिटिकल पार्टी, आई एम सॉरी टू से रिलीजियस पॉलिटिकल पार्टीज, जो ये नफ़रतें फैला रही हैं, उनका इम्पैक्ट तो आना शुरू हो चुका है। पेशावर से, सवाद से, मानसेरा से 26 ट्रांसजेंडर्स जो हैं कराची पहुँचे हैं, जिनको उनके घरों से निकाल दिया गया। 3 ट्रांसजेंडर्स को बुरी तरह से गोलियां मारी, और कराची में जो केस मैंने खुद डील किया, आई एम अ वायलेंस केस मैनेजर एंड अ फोकल पर्सन ऑफ सिंध पुलिस, तो उन्होंने कहा कि उस मुलजिम ने जिसने मर्डर किया ट्रांसजेंडर का, तो उन्होंने कहा कि मैं जो हूँ जहाद कर रहा हूँ। तो क्या हम इस इम्पैक्ट को चेंज करने के लिए आज इस पीस फेस्टिवल में बात करना चाहेंगे? मैं आप लोगों को एक कुछ थोड़े से पॉइंट्स ऐड करना चाहूँगी इस चीज़ में कि जो डिसइंफॉर्मेशन इस बिल के रिगार्डिंग जा रही है, इस बिल में कहीं भी LGBTIQ कम्युनिटी का जिक्र नहीं है, मैरिज का जिक्र नहीं है, किसी भी ऐसे बिल में जो पाकिस्तान में पास हो उसमें होमोसेक्सुअलिटी का जिक्र नहीं हो सकता। बट हमारे लिए ये प्रोपोगंडा किया जा रहा है। नेशनल एक्शन प्लान कहाँ है जो एक इंडिजिनियस कम्युनिटी को ख़त्म करने के लिए जो हो रहा है, कहाँ है साहब नेशनल एक्शन प्लान? हम पार्लियामेंट में नहीं हैं, हम सेनेट पे नहीं हैं, वी बिलीव इन अवर इंस्टीट्यूशंस, बट स्टिल हमारी नुमाइंदगी नहीं होती है वहाँ पे, जिसका हमें गम है।
ना शादी का जिक्र है ना एलजीबीटी का, फिर ये प्रोपोगंडा क्यों? ये डिस इन्फॉर्मेशन जो हेट कैंपेन की तरह चल रही है, आज तक किसी जुम्मे के खुतबे में हमारे हकूक के बारे में नहीं बताया गया, लेकिन कराची में जुम्मे के खुतबों में जो लास्ट दो खुतबे हुए हैं जुम्मे के, उसमें बोला गया है कि इनको इनको रोको, हाथ से नहीं तो ज़बान से रोको। तो ये सब क्या है? क्या इसके बारे में बात नहीं की जाएगी? द ब्रिटिश इंट्रोड्यूस द क्रिमिनल ट्राइब एक्ट लॉ CTC इन 1871 टू रिस्ट्रिक्ट द ट्रांसजेंडर कम्युनिटी, हिजड़ा कम्युनिटी। आप कहते हैं कि 90s की टर्म है जो LGBTI कम्युनिटी की, 80s की टर्म्स है, सॉरी। हमारी जो एक इंडिजीनियस जो कम्युनिटी है, हमारी हिस्ट्री तो 4000 साल पुरानी है सब कॉन्टिनेंटल इंडिया की, आप क्या उसको नहीं देखते? क्या हमारी कल्चरल वैल्यूज़ नहीं है? पोलिटिकली अपने आप को कोई जमात जिसका ख़त्म कैरियर ख़त्म हो रहा है, जिसका वोट बैंक ख़त्म हो रहा है, हमें टारगेट करके, आपको पता है कि बहुत सारे कुरान में भी एक जगह जिक्र है सूरह अशूरा में आयत नंबर 49 में कि आपको बेटी दें बेटा दें या दोनों मिला के दें, सॉरी मैं नकल कर रही हूँ इस चीज़ की। और दूसरी बात, आपकी 22 करोड़ आवाम जो है वो टोटल पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, बट अनफॉर्चुनेटली 0.001% ट्रांसजेंडर्स यहाँ पर हैं ख्वाजा सरा नादरा के डेटा के मुताबिक, जो पार्लियामेंट में पार्लियामेंटेरियंस भी यहाँ हैं। आई एम वेरी रिस्पेक्टफुल फॉर ऑल ऑफ अस, बट आप लोग पार्लियामेंट में सिर्फ अपनी स्कोरिंग के लिए, मीडिया पे दिखाने के लिए जो बातें करते हैं, उनके फैक्ट्स कहाँ हैं? एक पार्लियामेंटेरियन ने बात की कि होमोसेक्सुअलिटी के बाद, इस कानून के बाद, इतने लोगों ने जो है अपना जिंस तब्दील करवा लिया है, मेरे ख्याल से 15,000 लोगों की उन्होंने बात की। नादरा से जब मालूम किया गया तो ऐसा कोई डेटा मौजूद है ही नहीं। तो काइंडली हमारे लिए भी सोचें, हम माशरे का हिस्सा बनना चाहते हैं। पहले जब हम आप लोगों की शादियों पर नाचते थे, भीख मांगते थे, आपको पसंद थे, जब आज आपकी बनाई हुई कुर्सियों पर हम बैठ रहे हैं, जब आपके बनाए हुए लैपटॉप्स कंप्यूटर्स को हम यूज़ कर रहे हैं, जब हम अपनी सीट्स को हासिल कर रहे हैं, तो हमें रोके ना। आपकी इस पॉलिटिकली सिर्फ जो कैंपेन है जो आपने नेक्स्ट इलेक्शन के लिए जमात इस्लामी ने जो ऑर्गेनाइज की हुई है, हम 20 साल पीछे चले गए हैं सर। हमें गाड़ी में बैठते हुए घर से निकलते हुए लोगों को एक्सप्लेन करना पड़े हम काफिर नहीं हैं, हम यहूदी नहीं हैं, हम भी मुसलमान हैं। काइंडली प्लीज़ इस बात को सोचें और इस चार्टर और डिमांड में प्लीज़ ट्रांसजेंडर्स का जिक्र करें। थैंक यू सो मच। जैसे मैंने कहा शहजादी के इट्स फर्स्ट ड्राफ्ट, सो सिटिंग एंड आई एम एक्सट्रीमली थैंकफुल टू यू सर टू बी हियर। ही इज़ द एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर ऑन कश्मीर अफेयर्स इन गिलगित बल्तिस्तान। ही इज़ अ सीनियर पॉलिटिशियन ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पार्लियामेंटेरियन एंड हैज सर्व्ड दिस कंट्री एज द मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन एंड मास मीडिया ब्रॉडकास्टिंग एंड मिनिस्टर ऑफ कश्मीर अफेयर्स इन नॉर्दर्न एरियाज। ही हैज़ अ रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन फॉर द परसिस्टेंस ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान। ही इज़ ऑल्सो राइटर एंड हैज पेन सेवरल आर्टिकल्स इन पोलिटिकल फिलासफी। सर, आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज गिव योर चीफ रिमार्क्स। सबसे पहले तो मैं अस्सलाम वालेकुम जनाब, सॉरी मैं आके बैठ गया, मैं देख नहीं सका, मेरे तो साथ साथ पीछे बैठे। सबसे पहले तो जी मैं ऑर्गेनाइजर्स का बहुत मशकूर हूँ कि आपने इस अहम तकरीब में मुझे इनवाइट किया, और यहाँ इतने बड़े लोग जिनसे हम सीखते हैं वो बैठे हैं, तो मैं यहाँ क्या इनॉग्रल स्पीच अपनी दे पाऊँगा। मैं तो आज भी इनके आर्टिकल पढ़ता हूँ, इनसे सुनता हूँ। मौजू आज का यकीनन बहुत अहम है, पाकिस्तान में पीस, अम सब को तहफ़, एक माँ जैसी रियासत, ये हमारा सबका ख्वाब भी है, कोशिश भी है, स्ट्रगल भी है। पहली गुजारिश तो यह है कि हमारा मुआशरा जनरली एक टॉलरेंट समाज था, आज भी बाय लाज है। इस मुआशरे के अंदर आज भी अच्छी कदरों को सपोर्ट करने वाले लोग बहुत बड़ी तादाद में हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो आवाज़ किसी कलेक्टिव एक धारे में आके इकट्ठी नहीं हो रही, और जो हमारे खिलाफ आवाज़ें हैं, जो हमारे खिलाफ रवैये हैं,
वो कलेक्टिवली रिफ्लेक्ट होते हैं मजहबी जमातों के हवाले से, कुछ और इंटरेस्ट ग्रुप के हवाले से, या क्लास बेस्ड सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ क्लासेस के अंदर वो अपनी रिप्रेजेंटेशन रखते हैं, रिफ्लेक्शन उनकी होती है। बुनियादी तौर पे जब कोई जमहूरी समाज क्रिएट होता है, जो हमने पढ़ा सीखा, तो जमहूरियत सिर्फ ये नहीं होती कि आप इलेक्शन करा देते हैं, कुछ इमारत के अंदर लोग बैठ जाते हैं, अदालतें बन जाती हैं, आईन और कानून बन जाते हैं और जमहूरियत आ जाती है। ऐसा नहीं होता। अगर उसके इंग्रेडिएंट्स यही हों कि ये इदारे बनने चाहिए, तो आज पाकिस्तान में शायद कोई ऐसा इदारा नहीं है जो जमहूरी ममालिक में है और यहाँ नहीं, और शायद कोई कानून भी ऐसा नहीं है जो दीगर दुनिया के अंदर है और हमारे यहाँ नहीं है, सिवाय चांद एक कुछ छोटी मोटी एडजस्टमेंट्स के, बाकी दुनिया के तकरीबन कवानीन हमारे यहाँ मौजूद हैं। सो अगर सिर्फ यही काम जमहूरियत बुनियादी तौर पर जमहूरियत नाफज करने में ज़रूरी एलिमेंट होते, कामयाबी की दलील होते, तो आज पाकिस्तान एक बड़ा आम जमहूरी मुल्क होता। ये जमहूरियत जमहूरियत क्यों? इसलिए कि बुनियादी तौर पर जमहूरियत टॉलरेंस है, बर्दाश्त है, दूसरे की राय सुनने का, उसको ज़िंदा रहने का भी उतना ही हक है। जमहूरियत आपके रवैये है, आपका असलूब है, आपके समाज की हैयत है, आपकी नई शनाख्तें हैं। बदकिस्मती से हम मुल्क तो आज़ाद करा बैठे हैं, लेकिन हम जो सफ़र करना था वो नहीं कर पाए। मुल्क बदकिस्मती से आज़ाद नहीं कराया, मुल्क तो आज़ाद कराया, लेकिन जिस मकसद के लिए था वो हम पूरी तरह अचीव नहीं कर पाए। ख़वातीनो हज़रात, मेरी नाकस हिल के मुताबिक दुनिया में जो जमहूरी मुआशरे आज हमारे सामने मिसाली मुआशरे हैं, जिनको हम फॉलो करना चाहते हैं, जिन जैसा बनना चाहते हैं, वहाँ पे उन्होंने बड़ी स्ट्रगल के साथ फिक्री तहरीकें चलाई हैं। सिर्फ इलेक्शंस के जरिए जमहूरियतें नहीं आई, वहाँ तवील फिक्री तहरीकें हैं, उनके पीछे पीछे इजादात हैं, साइंस है, फिक्र है, इल्म है, और फिर एक लंबी स्ट्रगल और लड़ाइयाँ हैं, उसके बाद आज वो मुआशरे तश्कील पाए हैं। सो बुनियादी तौर पर उन्होंने अपनी हैयत, अपनी आइडेंटिटी तब्दील की है, अपनी सोचें और अपनी फिक्रें तब्दील की। आज जो दुनिया के महज़ब मुआशरे गिने जाते हैं, और वह है भी, वो भी कभी कबायली मुआशरे थे, वहाँ भी कभी बिरादरियाँ थी, कबीले थे, मसलक और मज़हब की जंगें थी, टॉलरेंस नहीं थी, जेंडर बैलेंस नहीं था, जेंडर की एक्सेप्टेंस नहीं थी, एग्रेरियन सोसाइटी के पूरे सारे समाज के वो असूल थे, ट्राइबल सोसाइटियाँ थी, बड़े खौफनाक वहाँ लड़ाइयाँ रही। एक तवील सफ़र के बाद उन्होंने अपने टूल्स ऑफ प्रोडक्शन बदले हैं, अपने मोड्स ऑफ प्रोडक्शन बदले हैं, अपने इन्हिसार बदले हैं, अपनी आइडेंटिटीज तब्दील की हैं, अपनी फिक्र में तब्दीली लाए हैं, और आज उनके यहाँ टॉलरेंस आई है। हमारा ख्याल ये है कि हम, और मैं बिल्कुल गलत हो सकता हूँ, मेरी तसीफ़ फरमा दीजिए, यकीन बैठे हैं मेरे से सीनियर, हमारा एक एडवांटेज ये है कि आज की इस दुनिया में हमने कोई नया सबक, नया सफ़र तय नहीं करना, और एक ये भी है कि दुनिया का कोई समाज ऐसा नहीं है, कोई समाज, कि आप उसकी सारी वैल्यूज़ को उठा के दुनिया के किसी दूसरे समाज में रेप्लिकेट कर पाए। हर समाज की अपनी इंडिजनस भी उसके डायनेमिक्स होते हैं, उनके साथ आपने दुनिया से सीख के अपने आप को एडजस्ट करना होता है। आज दुनिया का असलूब डेमोक्रेटिक है, डेमोक्रेसी आइडेंटिटी तब्दीली का नाम है। हम आज भी जागीरदाराना और जरी मुआशरे की कल्चर के साथ जिंदा हैं, आइडेंटिटीज वही रखना चाहते हैं, वही मज़हब मसलक की पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, वही बिरादरियों और कबीलों में बट के रहना चाहते हैं। आप जरा गौर कीजिए, कोई इदारा ऐसा है हमारे यहाँ जहाँ आज बिरादरियों का जिक्र नहीं होता? सियासतदानों से लेके जुडिशरी तक, जुडिशरी से लेके फौज तक, फौज से लेके सिविल सर्विस तक, आप मीडिया के अंदर देख लीजिए, आपके यहाँ वकला की तंजीमों के इलेक्शंस होते हैं, आपको वहाँ भी पता चलता है ये जाट ग्रुप है, ये गुज्जर ग्रुप है, ये मलक ग्रुप है, ये फलां है। तो जो मुआशरा आज भी अपनी आइडेंटिटीज उन्हीं के साथ खड़ा है, उससे अगर आपको ये ख्याल हो कि ये फौरी तौर पर जमहूरी रवैयों का इजहार कर लेगा, तो मेरी दानिश पर ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, हम दुनिया से एक काम कर सकते हैं,
दुनिया ने जो सफ़र तय किया 500-600 साल का, जिस तरह हमने उनसे इल्म सीखा है, उनसे साइंस सीखी है, उनसे इदारे सीखे हैं, उनसे कानून सीखा, ये उनका दिया हुआ है, हमारा इंडिजनस प्रोडक्शन वाला नहीं है, ये हमारा होम ग्रोन लेसन नहीं है। हम उनके उन लेसन को आज के इस जदीद जो हमारे पास टूल्स मौजूद हैं, कम्युनिकेशन के मीन्स मौजूद हैं, इंफॉर्मेशन मीन्स मौजूद हैं, इनके ज़रिए वो सफ़र जो सदियों का या दहाइयों का हो सकता है, सालों में कन्वर्ट कर सकते हैं। कोशिश इसमें जारी है और मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि इस हमारे यहाँ होता यह है कि अगर हम कुछ कोशिश करके चंद सफ़र चंद कदम आगे बढ़ते हैं तो उसको रिवर्स करने के रवैये ज़्यादा ताकतवर तौर पे कभी हमारे होम ग्रोन अपने कर्मों जन्मों के फल होते हैं कि सियासतदान लड़ पड़े, कभी इदारे लड़ पड़े, कभी इकतदार की लड़ाई होगी, कभी हमें बाहर से ये लड़ाइयाँ पड़ जाती हैं। और हमारे अंदर ये जो मसल की मजहबी लड़ाइयाँ हैं, इनको जब रियासत एक टूल के तौर पर इस्तेमाल करती रही है, बिरादरियों को जब रियासत के इदारे सियासत में अपनी मर्जी की हुकूमतें बनाने के लिए इस्तेमाल करते रहे हैं, तो आज हम चाहते हैं कि वो रवैये खुद ब खुद ख़त्म हो जाएं जिनको हमने सींचा है, मजबूत किया है, एम्पावर किया है। हमें बुनियादी तौर पे इस मुआशरे के उन रवैयों के खिलाफ लड़ने की ज़रूरत है। ये इंडिविजुअल डिमांड्स भी ज़रूर करनी है, इसके बगैर गुजारा नहीं है। इनकी डिमांड्स जनरेट करनी है, चार्टर ऑफ डिमांड देने हैं, मुख्तलिफ फोरम्स पे आवाज़ें उठानी हैं। लेकिन मेरी दानिश में, और हो सकता है मैं बिल्कुल ही गलत हूँ, मेरी दानिश में जब तक हम उस बड़ी लड़ाई की तरफ नहीं जाते, उस बड़ी समाजी लड़ाई की तरफ नहीं जाते जिसमें हमारे बहुत सारे सेगमेंट्स कलेक्टिवली लड़ाई लड़ रहे हैं, इंडिविजुअली लड़ रहे हैं, कलेक्टिवली लड़ने की ज़रूरत है। आज सियासी जमातें भी उसी कहतरी का, उसी अबतरी का शिकार है जिसमें बाकी बहुत सारे सेक्टर्स थे। सियासी जमातों को लीड करना था, लेकिन सियासी जमातें भी आज बिरादरियों में तकसीम है, आज धड़ों में तकसीम है, आज दौलत वालों में तकसीम है, और उनके यहाँ भी आइडेंटिटी वो नहीं रही। हमारे जो प्योरली मेरिट के ऊपर आने वाले इदारे थे, आप अपनी जुडिशरीज को देख लीजिए क्या कर रहे हैं। सो जिन लोगों से हम इस पीस की, एक ऐसा मुआशरे की तवक्को कर रहे हैं कि वो हमें पीस दे पाएंगे, क्या उनके यहाँ वो अर्ज है, वो उनके ऊपर फोर्स है? ख़वातीन हज़रात, मेरी दानिश में दुनिया में कानून से, इदारों से, आइन से, और बहुत हद तक मजहब के कवानीन से भी इंसानी ताकत, इंसानी रवैये, इंसानों का प्रेशर, पब्लिक प्रेशर बड़ा प्रेशर होता है। इसलिए मैंने पहले भी गुजारिश की है कि हमारे पास वो सारा कुछ मौजूद है जो दुनिया के पास है, वही कवानीन, वही इदारे मौजूद हैं, लेकिन हम परफॉर्म नहीं कर रहे। हम कहते हैं हम अल्लाह से डरते हैं, मैंने आज तक अल्लाह से डरता हुआ एक बंदा भी नहीं देखा। मेरी उम्र को 62 साल हो गई है, आई हैव येट टू सी, कोई आपको मिले तो मुझे भी मिला दीजिए। कहते हम सारे हैं, वजह क्या है? हमारे और आज डेवलप्ड वर्ल्ड में एक बुनियादी फ़र्क यह है कि उन मुआशरों के अंदर आप जैसे, मैं जहां खड़ा हूं यहां से बैठ के तो आपको यही कहूंगा कि आप जैसे, क्या नाम दूं, मतलब कि आप जैसे ख्वाब देखने वाले लोग, आप कोशिशें तो कर रहे हैं लेकिन आप जैसे ख्वाब देखने वाले लोग थोड़े रह गए हैं और वक्त के साथ थोड़े हुए हैं। उन मुआशरों का और हमारा फ़र्क सिर्फ यह है कि वहाँ आप जैसे लोग बहुत ज़्यादा हैं और थोड़े लोग इसके खिलाफ, रवैयों के खिलाफ खड़े हैं। जब तक पब्लिक प्रेशर हम इवॉल्व नहीं करते, ना इस मुल्क में जमहूरी रवैये, ना जमहूरियत आएगी, ना कानून पे अमलदारी होगी, ना जज सही फैसले करेंगे, ना फौज अपना काम ठीक करेगी, ना हमारे सोसाइटल रवैये बदलेंगे, ना हमारा मुल्ला काबू होगा। ये मुतालबे करने से नहीं होगा। हम आज मुतालबा कर रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए। आपके खिलाफ आपने बड़ी अच्छी बात कही, आपके खिलाफ, आपके हकूक के लिए बहुत सारे लोग, बहुत सारी आवाज़ें हैं। अगर एक आवाज़, दो आवाज़, चार आवाज़, 10 आवाज़ें आपके खिलाफ आई हैं तो यही पार्लियामेंट है, इसी के अंदर बैठी हुई मेजोरिटी जमातों ने ट्रांसजेंडर के लिए बिल पास कराए, उनके खिलाफ बहुत आवाज़ें उठे, लेकिन बहरहाल वो हैं। अब एकदम वो भी सारे रवैये मान लेंगे, ये भी मुमकिन नहीं है, इसमें टाइम लगेगा। सिर्फ बिल पास हो जाने से माशरे में सारा कुछ लागू हो जाएगा, ये एक अपना एक इसका सफ़र है। अभी ट्रांसजेंडर बिल के अंदर कोई थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट की बात की गई, वो कई अतराफ से एक सवाल उठा के जी इसको लिंक किया जाए डिक्लेरेशन को, डिक्लेरेशन इंडिपेंडेंट ना हो, सेल्फ डिक्लेरेशन ना हो, बल्कि मेडिकल
के साथ इसको क्लब किया जाए, ये अमेंडमेंट आई, उसके ऊपर एतराज है? बिल्कुल, आज़ादी राय है, सबका हक है। जो बिल इस वक्त मौजूद है उसमें तो उसकी गुंजाइश नहीं है, लेकिन जो एतराज़ करने वाले हैं उनके पास भी कोई लॉजिक है, उनकी बात सुननी चाहिए। हाँ, अगर उनकी बात में वजन हुआ तो सुन लेंगे, नहीं है तो वो बात ख़त्म हो जाएगी। इंट्रोडक्शन हुआ है, अभी एक मेंबर ने प्राइवेट मेंबर के तौर पे एक अमेंडमेंट मूव की है, उसको जिस तरह अब्यूज़ करके माशरे के अंदर फैलाया गया है, उसका जो उसके ऊपर जो गवर्नमेंट को गालियां पड़ रही हैं और जिस तरह उसको एक इंटरप्रेट किया जा रहा है, जिसका कोई वो बात सारे फसाने में जिसका जिक्र न था, वो बात उनको बहुत नागवार गुजरी है। कोई ऐसी सूरत हाल है, ये बिल तो 2018 में बन गया था, लेकिन जब जब किसी को याद आ जाता है, पता चलता है, होश आता है, तो फिर वो अपना जो तासुब होता है वो उठ जाता है। मेरा मैं बहरहाल आपको अप्रिशिएट करते हुए ये मायूसी की बातें करनी छोड़ दूँ तो अच्छा होगा, लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि ये मुतालबे करने से नहीं होगा। मुतालबे ज़रूर करने हैं, लेकिन इन मुतालबों में अगर मैं देखता हूँ अपने दौर के, तो मुझे 60 की दहाई में, 70 की दहाई में, 80 की दहाई में आज से ज़्यादा मुआशरती तहरीक थी। 80 की दहाई में वो तहरीक रिवर्स हुई और हमारे यहाँ दोबारा मिलिटेंसी और मजहबियत और नफरत और तकसीम इस अमल को और बढ़ाया गया। ये समाज के बहुत सारे तबकों ने बहुत लड़ाई लड़ी है, यहाँ बैठे हुए बहुत सारे लोग उनमें शामिल हैं, जो वकील भी हैं, जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के लोग भी हैं, मीडिया पर्सन भी हैं, उस्ताद भी हैं, तलबा भी हैं, इन्होंने बड़ी कलेक्टिव मेहनत से ये आगे बढ़े हैं और बहुत सारे मीडिया के सारे लोग भी हैं। लेकिन हमारे खिलाफ भी मुख्तलिफ औकात में ऐसे काम कराए गए, ऐसे रवैये अपनाए गए, हुकूमतों से कराए भी गए, हुकूमतों ने किए भी, इदारों ने भी किए, अदालतों ने भी किए, जिसके नतीजे में माशरे की ओवरऑल ट्रेनिंग है क्या? आज कहाँ खड़े हैं हम? आज हमारे यहाँ टॉलरेंस है नहीं। यही सोशल मीडिया जो हमारे लिए बड़ा हथियार है कि हम बड़ा तेज़ी से अपना सफ़र सीख सकते हैं, हम मुआशरे को ज़्यादा अवेयर कर सकते हैं, अपने तहरीक का ज़्यादा रफ्तार बढ़ा सकते हैं, इसको सबसे ज़्यादा नफरत के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। आज क्या हमारे मुआशरे के अंदर टॉलरेंस आई है कि हम दूसरे का डायलॉग सुन पाएँ, मकालमा कर लें, उसकी राय को सुन लें? मैं यहाँ पर खड़ा हुआ कोई बिल्कुल ऑल फॉल बक देता हूँ, बिल्कुल इलॉजिकल बात कर लेता हूँ, तो आपको मेरी बात सुन लेनी चाहिए और उसको लॉजिकली रिबट कर देना चाहिए। क्या हम उस तरफ बढ़े हैं? आंसर इज नो। तो फिर आप सब लोगों की तहरीक के बावजूद, हमारी इस कमज़ोर सी सियासी तहरीकों के बावजूद भी हम उधर कम बढ़े हैं, तो वजह क्या है? आज अगर फिर मुल्क के अंदर अदम बर्दाश्त की कैफियत है कि मैं दूसरे की सियासी राय हो, उसकी मजहबी राय हो, उसकी मसलकी राय हो, उसकी किसी पॉलिटिकल इशू के ऊपर राय हो, मैं राय सुनने को तैयार नहीं हूं, ये जो एक रवैया आ गया है कि मैं जो कह रहा हूं, मैं जो सोच रहा हूं, यही सच है, ये जो अथॉरिटेरियन ख्याल है, ये इस माशरे को सॉफ्टन नहीं होने देगा। हम सबको कोशिश करके इसकी तरफ भी सफ़र करने की ज़रूरत है। मेरा ख्याल है हमें एक समाजी तहरीक के नतीजे में मुआशरे के अंदर पब्लिक ओपिनियन, राय आमा इजहार करने का, मैंने अर्ज़ किया ना पहले कि मैं कुछ ज़्यादा लंबी बात कर गया, आई एम वेरी सॉरी, मुझे बहुत सारे लोगों से बातें सुननी है, लेकिन मैंने अर्ज़ किया कि मैंने आज तक अल्लाह से डरता हुआ इंसान देखा नहीं। हो सकता है मेरी गलती होंगे, ढूंढने पड़ेंगे, आपको मिले तो मुझे बताइएगा ज़रूर, क्योंकि अल्लाह तो हर जगह है, हमारा तो अकीदा है, तो अल्लाह तो अकेले बैठे हुए भी इंसान के को देख रहा है और इज्तिमा में भी देख रहा है, उसके दिलों के भेद भी जानता है, लेकिन मैं अकेले बैठा दो चार दोस्तों में बैठ कर को गलती को गुनाह को खराबी को लालच को बुराई कर लेता हूँ, वही काम मैं चौक में खड़ा होकर नहीं करता। अगर अल्लाह से डरता हुआ ना करूँ तो फिर तो कहीं भी ना करूँ, तो जो मैं खल्क में जाके नहीं करता वो पब्लिक प्रेशर है, वो अल्लाह की मखलूक का डर है। दुनिया ने, जमहूरी मुआशरों ने, वो आज मुआशरे जिनकी जैसा मुआशरा हम बनना चाहते हैं, वहाँ वो पब्लिक ओपिनियन है जो खड़ा हो जाता है, जो इजहार करता है। और ये नहीं होगा कि मैं कहूँ कि मैं खड़ा हुआ तो फलां पुलिस वाले ने आके मुझे डंडा क्यों मारा, फलां बंदे ने मेरा रास्ता क्यों रोका, ये आसानी के रास्ते नहीं होते, ये लड़ाई के रास्ते हैं, जद्दोजहद के रास्ते हैं, मकालमे के रास्ते हैं। हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ, लेकिन जब तक हम अपने सियासी रहनुमाओं के लिए भी प्रेशर बिल्ड नहीं करते,
मुझे दुनिया के किसी कानून से डर नहीं लगता, लगता भी है थोड़ा बहुत तो थोड़ा लगता है, मुझे पता होता है मैंने गुनाह किया, गलती की, खराबी की कोई, तो मैं एक बड़ा वकील खड़ा कर लूंगा, एक नहीं तो चार पैनल खड़ा कर लूंगा, मैं जज साहबान को इन्फ्लुएंस कर लूंगा, मैं ताकतवर, यहाँ पे वैसे भी इंसाफ उसको मिल ही जाता है, ना भी मिले तो उसके साथ कोई इंसाफ नहीं होता, उसको अपनी मर्जी का इंसाफ मिल जाता है, उसके साथ इंसाफ के रिवाज बड़े कम हैं, और अगर कभी इंसाफ के नाम पे कुछ हुआ है तो जुल्म हुआ है। लेकिन मुझे असल में डर लगेगा उस दिन जिस दिन मुझे ये पता हुआ कि मेरी कंस्टिट्यूएंसी के लोगों ने मुझे अगले इलेक्शन में इस बात पे वोट देना है कि मेरा किरदार क्या है, मेरी अहलियत क्या है, मेरी परफॉर्मेंस क्या है। जब मैं इससे मुबर्रा हूँ और मुझे पता है कि मैंने लोगों को नौकरियों, खंभों, नालियों, गलियों, थानों, कचहरी और पैसे के जोर पे मैंने उनको विन ओवर कर लेना है, मैंने वोट ले लेना है, या मेरी किसी मखसूस इदारे के साथ जो ताल्लुक है उस इदारे की सपोर्ट के साथ मैं ये कर पाऊंगा, तो मुझे अवाम के दबाव की कोई ज़रूरत नहीं होगी, मैं उसको कोई वजन नहीं दूंगा। और जिस दिन ये मुझे ये मैं डेवलप करने में कामयाब हो गया तो फिर ख़वातीनों हज़रात इस मुल्क में मुआशरा समाजी तौर पर भी बेहतर हो जाएगा, मुआशी तौर पर भी बेहतर हो जाएगा, मुआशरती और सियासी तौर पर भी बेहतर हो जाएगा। यही एक वे फॉरवर्ड है मेरी दानिश में। बहरहाल ये हमारी इंडिविजुअल कोशिश है, मुख्तलिफ फोरम्स की कोशिश है, ये जारी रहनी चाहिए। लेकिन आज ज़रा गौर कीजिए, हम सारी स्ट्रगल्स के बावजूद 1960 वाले यहाँ बैठे हैं, 1950 वाले भी हैं, 1950 के अंदर इस मुल्क के अंदर बातें करना कंपैरेटिवली आसान था, मार्शल ला था पर बातें करना आसान था, अपना राय देना इजहार था, इजहार करना आसान था, इख्तलाफ करना आसान था, आज मुश्किल हो गया है। आपके पास आज बड़े आला टूल आ गए हैं, बड़े आला क्विक कम्युनिकेशन है, दुनिया जहान से बैठे हुए आप एक मिनट में यहाँ कम्युनिकेट कर लेते हैं। लेकिन जितना ये टूल आपके पास आया है, टेक्नोलॉजी और सहूलत आई है, उतना हमारे लिए बात कहना मुश्किल हो गया है, इसलिए कि आपको गाली इतनी खौफनाक पड़ती है कि अब बात करते हुए हिजाब आता, डर लगता है। सो अल्लाह करे, लेकिन मेरा ख्याल है अब अल्लाह ने नहीं करना, हमने करना है। अल्लाह मुझे माफ़ करे, क्योंकि मेरा ख्याल ये है कि अल्लाह ने हमें रास्ता दे दिया है और अब उस रास्ते पे चलने का हुक्म है। अब हम अल्लाह पे सारे काम न छोड़ें, अपनी ड्यूटी अदा करने की कोशिश करें और वो रास्ता जो दुनिया की महज़ब कौमों ने अख्तियार किया है हम भी कर पाएंगे, खड़े हो जाएंगे जिस तरह आप खड़े हो रहे हैं, तो फिर ही एक बेहतरी का रास्ता निकल पाएगा। बहुत शुक्रिया। काफी सारे इश्यूज को जो कि पाकिस्तान में जिनकी वजह से अगर अमन की कमी है तो वो उन ड्राइवर्स या उन कॉजेज की वजह से, चाहे वो हकीकी जमहूरियत का फुकदान है, चाहे वो सिंफी बराबरी है, जेंडर इक्वालिटी का मसला है, चाहे वो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज की कमी है, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी है। तो आई थिंक इफ यू नो इफ आई वाज क्रिटिकिंग दिस चार्टर ऑफ पीस, माय क्रिटिसिज्म वुड बी दैट दिस डॉक्यूमेंट साउंड्स वेरी आइडियलिस्टिक। यू नो इफ देयर वाज सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट इन पाकिस्तान, इफ देयर वाज सब्सटेंटिव डेमोक्रेसी, इफ देयर वाज जेंडर इक्वालिटी, if there was freedom of religion, then obviously there would be peace in Pakistan, right? But you know, if we could have come up with a charter of peace which would not have mentioned all of these issues, but it would have been very simplistic. So ye idealistic zarur hai, lekin interestingly idealistic hone ke sath sath bada realistic bhi hai, yani जो जिन लोगों से कंसल्टेशन की गई और ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो तबके और अवाम की जो ख्वाहिशात है उसकी यकीनन किसी तरह ये नुमाइंदगी ज़रूर करता है, तो उन्होंने ये कहा कि ये सारी चीज़ें पाकिस्तान में अमन के लिए ज़रूरी है। And it was impossible without your help, so thank you.
जरिया प्लीज। नॉमिनेशन और मैंने आज रिलीफ वर्क रोका था कि एक हफ्ते में रेस्ट करूँगी और थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी हियर। मेरे अवार्ड ये प्राइस मनी जो है वो फ्लड इफेक्ट्स जो है टेंट्स की हमें बहुत ज़रूरत है क्योंकि हमारी औरतें और बच्चे जो है वो दे आर इनसिक्योर अनसेफ, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा टेंट्स चाहिए उनके लिए। सो आई परचेज टेंट्स फॉर देम एंड गिव इट टू आर पीपल क्योंकि वो हमारे लोग हैं। और मैं बहुत लॉन्ग बात नहीं करूँगी, मेरे लिए बहुत इज्जत का मकाम है कि आज मैं इतने अजीम लोगों के बीच खड़ी होकर ये अवार्ड रिसीव कर रही हूँ। और मैडम हिना ने ये अनाउंस किया क्योंकि मेरे ख्याल में पीस जो है वो ह्यूमन राइट्स के बगैर, ह्यूमन राइट्स डेमोक्रेसी के बगैर, और डेमोक्रेसी जो है वो जस्टिस के बगैर मुमकिन नहीं है। ये सब इंटरकनेक्टेड है एंड वी शुड स्ट्रगल फॉर अ डेमोक्रेटिक पाकिस्तान। इसके लिए हम सब ने हर तरह से जद्दोजहद करनी है कि पाकिस्तान का चप्पा चप्पा जहाँ पर नाराज़गियाँ है, जहाँ पर महरूमियाँ हैं, वो एक दिन इवॉल्व होकर बराबरी की बुनियादों पर हम सब के लिए पाकिस्तान बने। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।